सेफ्टी बुलेटिन। बारिश और तूफान। गुज़िश्ता 2 रोज से पंजाब के बालाई इलाकों में मौसम आबालूद है। बारिश के बाईस सड़क पर फिसलन हो रही है। मोटरवे पुलिस के मुताबिक कुछ हकायक ये हैं जहां आंधी तूफान और बारिश के बाईस सड़क पर फिसलन मौजूद है। मकाम M14 तड़पता ईसा खेल। मकाम N5 दिहता सवा। मकाम M11 लाहौर सियालकोट मोटरवे। मकाम M2 मनी सर्विस एरिया ता पिंडी भट्टियां। मकाम M3 जड़ावाला ता फैजपुर। बारिश में हादसे होने के असबाब क्यों होते हैं? ड्राइवर अक्सर बारिश के मौसम में महफूज मकाम पर पार्किंग के बजाय गाड़ी चलने को तरजीह देते हैं। बारिश में दूसरी गाड़ियों से फासला भी कम होता है। बारिश के पानी में मुसलसल ब्रेक का इस्तेमाल करने से ब्रेक भी काम छोड़ देते हैं। सबसे अहम वजह दिफाई उसूलों से ड्राइवर का लाइल्म हो जाना। इब्राहिम आयल कैरियर अपने तमामीन ड्राइवर भाइयों को बारिश आंधी तूफान में एहतियात करने की आगाही करता है कि बारिश के दौरान गाड़ियां हरगिज न चलाएं और गाड़ियों को मकाम पर पार्किंग करें। बारिश रुकने के बाद सफर शुरू करें तो दिफाई उसूलों का ख्याल रखें। सफर शुरू करने से पहले गाड़ी का मुकम्मल मुआयना कर ले। वाइपर, लाइट और शीशे दुरुस्त हाल में हैं और काम कर रहे। कम से कम दूसरी गाड़ी से 8 फुट का फासला रखें। जहां तक मुमकिन हो फोग लाइट का ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करें। सेफ्टी मेरे लिए, सेफ्टी आपके लिए और सेफ्टी हम सब के लिए। सेफ्टी बुलेटिन। बारिश और